जी अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास आई है लांसर, स्पेशल मॉडल है, फुल ऑप्शन के साथ। आज हम इसकी ट्यूनिंग करेंगे और इसका प्लग चेंज करेंगे, थ्रोटल साफ़ करेंगे और इसकी अच्छी एक माइलेज जो है ना वो हम निकालेंगे, क्योंकि इसकी अच्छी माइलेज नहीं आ रही। तो इसके लिए जो हम हैं, कार्बोरेटर क्लीनर आ गया हमारे पास, ठीक है। साथ में हम एनजी के जी पावर प्लग यूज़ करेंगे और स्टार्ट करते हैं। ये इसकी थ्रोटल लगी है और इस जगह पे इसके कवर के नीचे इसके प्लग लगे हैं। सबसे पहले हम प्लग खोलेंगे और देखेंगे क्या कंडीशन है प्लगों की। इसके बाद हम इसकी कोयलों की वायरिंग रिमूव करेंगे। ठीक हो गया, ठीक होगा। अभी वापसी पे हम खड़ी कर देंगे। उसके बाद 16 मिली सॉकेट के साथ हम इसका प्लग रिमूव करेंगे। जी, ये प्लग हम निकाल रहे हैं। अभी आपको इसकी कंडीशन बताते हैं कि क्या कंडीशन है। देखिए, ये प्लग जो हैं, ये एक तो ये ओवर हीट कर गए हुए हैं। उसकी सबसे मेन वजह इसके ऊपर जो है ये रस्ट जो आ गई हुई है ना, ये ओवर हीट की वजह से आ जाती है। और सेकंड नंबर पे आप इसकी देख सकते हैं, ये टिप जो है ना, ये टिप इसकी बिल्कुल गैप ज़्यादा हो गया है। और ये देख सकते हैं आप, इसकी बिल्कुल टिप ख़त्म हो गई हुई है। आप देख सकते हैं, मैं आपको जूम करके दिखाऊं, इसकी बिल्कुल टिप जो है ना ख़त्म हो गई हुई है। देख रहे हैं, ये देखें, इसकी तो बिल्कुल टिप जो है ना ख़त्म हो गई हुई है। आप देख सकते हैं वीडियो में, इसका जो गैप है अंदर का वो बिल्कुल दी एंड हो गया हुआ है। इसकी वजह से आपकी जो गाड़ी की फ्यूल एवरेज होती है वो सही नहीं होती। और सबसे पहले आपके जो 4 प्लग हैं इसके, ये आपने निकाल के चेक करने हैं। अगर ये ख़राब हैं तो आप इसको रिप्लेस करें। उसके बाद हम इसकी थ्रोटल खोलेंगे और उसकी भी कंडीशन हम आपको दिखाएंगे। ये देखें आप, इसमें कितना रस्ट है और कचरा है। इसकी वजह से फ्यूल की एवरेज जो है ना वो सही नहीं मिलती। हम इसको क्लीन करेंगे। जी, आप देख सकते हैं, इसको अपने अच्छे तरीके से क्लीन किया। दोनों साइडों से। जी, हम इसके अंदर नए प्लग इंस्टॉल करेंगे। ये न्यू प्लग है, इसकी कंडीशन देख सकते हैं आपके, बिल्कुल टिप हर चीज़ एक्यूरेट है। और ये जो है इसके ऑलरेडी ख़राब हो चुके थे। और थ्रोटल हमने इसकी अच्छे तरीके से क्लीन कर दिया। इसके अलावा जो इसका सेंसर है, एयर सेंसर, उसको भी हम थोड़ा साफ़ करेंगे। तो अभी हम इसको वापस लगा रहे हैं सारी चीज़ों को, और फिर आपको इसका रिज़ल्ट भी दिखाते हैं। इसको स्टार्ट करके दिखाएंगे और फिर इसके बाद इसको हम लगाएंगे स्कैनर, ताकि इसके जो आरपीएम हैं उसको भी ऑटोमेटिकली एडजस्ट किया जा सके। तो ये सारी सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं 250 में, लेकिन जो हमारे न्यू सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए हमने 40% के का ऑफ़ लगाया है। तो जो भी कोई हमसे ये सर्विसेज लेना चाहता है, इसके अंदर ट्यूनिंग के अंदर थ्रॉटल क्लीनिंग और प्लग इंस्टॉलेशन, ये कंप्लीट ट्यूनिंग जो है आपको सिर्फ़ और सिर्फ 150 में प्रोवाइड कर दी जाएगी। जी हाँ, सिर्फ 150 में।
तो अभी हम इसको सारी चीज़ें वापस लगा रहे हैं। इंस्टॉलेशन ऑलमोस्ट इसकी कंप्लीट है। इसके अंदर हमने इस बॉक्स को भी क्लीन किया है जिसके अंदर एयर फ़िल्टर होता है, उसको भी कंप्लीट प्रॉपर क्लीन करके फिर वापस इंस्टॉल किया गया। तो स्टार्ट करते हैं। जी, अभी हमने गाड़ी स्टार्ट की और गाड़ी बिल्कुल कोई वाइब्रेशन नहीं है, बिल्कुल स्मूथ जो है वो स्टार्ट हुई है।